चार लोग एक ट्रेन में यात्रा कर रहे थे। ट्रेन सुंदर बगीचे और पहाड़ों से होकर गुजरी जा रही थी। तभी ट्रेन थोड़ी ही देर में एक सुरंग के माध्यम से गुजरती है और ट्रेन के अंदर पूरा अंधेरा हो जाता है। जब ट्रेन सुरंग से बाहर आती है तो नैन्सी का ब्रोंज लापता होता है और उसके पास तो उनके बीच में टीटी आया और उसके अलावा सभी से पूछताछ करने लगा। जो उससे टीटी पूछा तो जो बोला मैं कॉफी पी रहा था। फिर एडम से पूछा तो एडम बोला मैं सो रहा था। गौरी से पूछा तो गौरी बोला मैं तो अखबार पढ़ रहा था। तो आप सभी बताइए कि इन तीनों में से चोर कौन है, जो, गौरी या एडम? मैं बताता हूँ। अगर आप ध्यान से देखें तो गौरी के हाथ में जो अखबार है वो उल्टा हो गया, जो कि ट्रेन के सुरंग में घुसने से पहले सीधा था। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।